हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय अनदर न्यू वीडियो। आज मैं आप लोगों को ऐसी एक इन्फॉर्मेशन देने जा रहा हूँ। शायद किसी यूट्यूबर ने अभी तक ऐसे रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन आप लोगों को नहीं दिया होगा। तो आप लोगों को वीडियो की टाइटल देख के पता चल गया होगा किस रिलेटेड मैं ये बात करने जा रहा हूँ। हाँ दोस्तों, आप सभी बुलेट राइडर जिनके पास बुलेट बाइक है, सभी को ये दिक्कत आते हैं। जब भी आप लोग सुबह में बाइक को निकल के स्टार्ट करते हो तो फास्ट गियर डालने के बाद एक आवाज़ आती है, ज़ोर से झटका देते हैं। तो इसकी सलूशन आप लोगों को मैं बताऊंगा क्या करना है और भी क्या क्या करने से ये प्रॉब्लम से आप लोगों को सलूशन मिले, तो ये आप लोगों को आगे चलते बताऊंगा। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और जो भाई लोग अभी मेरे वीडियो में नए हैं उन लोग सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन के हिट कीजिए ताकि और भी इंफॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों के पास तुरंत मिल जाए। तो चलिए दिखाते हैं पहले कैसे आवाज़ आते हैं। तो दोस्तों अभी इग्निशन को ऑन करता हूँ और इधर देख सकते हैं न्यूट्रल की लाइट ग्रीन हो चुकी है। अभी की स्विच ऑन करता हूँ, अभी स्टार्ट देते हैं। ये देखिए, तो फ्रेंड्स ये जो प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम की 3 अलग अलग सलूशन आप लोगों को मैं बताऊंगा। पहला सलूशन है, जब आप सुबह में बाइक निकलते हो, फर्स्ट किक स्टार्ट देते हो, उससे पहले आपको फ्री 4 से 5 बार क्लच दबाना है ताकि जो क्लच प्लेट है जो आपस में चिपका रहता है वो अलग हो जाता है। उसके वजह से ये गियर शिफ्टिंग में भी स्मूथ होगा। और सेकेंड क्या है, सेकेंड सलूशन है, आप जब भी सुबह में बाइक स्टार्ट करते हो, फर्स्ट स्टार्ट आपको किक स्टार्ट कीजिएगा। जब भी सुबह में फर्स्ट स्टार्ट करते हो वो कोल्ड स्टार्ट होना चाहिए। 2-3 मिनट वो स्टार्ट करके रख दीजिए, वही कोल्ड स्टार्ट है। कभी कोई भी सीज़न में, आप रेनी सीज़न में हो, विंटर सीज़न में हो, समर में हो, हर दिन जब भी आप सुबह में निकलते हो 2 मिनट के लिए एक कोल्ड स्टार्ट कीजिएगा ताकि जो इंजन ऑयल है रात भर नीचे दब जाता है। तो सुबह में जब इंजन को स्टार्ट करते हैं तो इंजन जो ऑयल है वो पूरा इंजन में फैल जाता है और स्मूथनेस आता है और गियर शिफ्टिंग में भी स्मूथनेस आ जाएगा। और थर्ड सॉल्यूशन है, जो इंजन ऑयल की जो लेवल है, आप लोग बहुत जगह सर्विस करते हो तो उस टाइम सर्विस के टाइम ऑयल चेंज भी करते हो, तो चेंज करते समय बहुत बार क्या होता है, थोड़ा कम हो जाता है या तो जो थोड़ा ज़्यादा होता है। बहुत लोग क्या करते हैं, इसमें ध्यान नहीं देता है। तो इंजन ऑयल की जो लेवल है वो सही होना चाहिए, एक मैक्सिमम और मिनिमम जो मार्क किया हुआ है उसके बीच में रहना चाहिए। तो इसलिए सही मात्रा में आपको वो इंजन की ऑयल सर्कुलेट करने में, वो प्रोसेस करने में स्मूथ होगा। उसके वजह से भी आपका गियर शिफ्टिंग में भी स्मूथनेस आएगा। तो दोस्तों ये है इंजन ऑयल की लेवल, जो आप देख सकते हैं। ये जो दिख रहा है दाग, ये है मिनिमम, और ये जो दाग दिख रहा है ये है मैक्सिमम। ठीक है, ये बहुत लोग ये इसमें ध्यान नहीं देते हैं। इसको आपको कैसे चेक करना है, जब भी ये इंजन ऑयल आप चेक करते हैं उससे पहले आपको 2 मिनट या तो 3 मिनट बाइक को स्टार्ट करवाना है। स्टार्ट रख के 2 मिनट छोड़ देना है। 2 मिनट स्टार्ट करने के बाद आपको ये इंजन ऑयल चेक करना है लेवल को, तभी आप लोगों को एक्यूरेट लेवल पता चलेगा। अगर आप सुबह में ये चेक करते हैं तो उसमें क्या होता है, वो इंजन ऑयल नीचे दब जाता है, उससे आपको पता नहीं चलेगा। ये इंजन ऑयल लेवल की चेक करने के लिए आपको सही तरीका है, आप बाइक को 2-3 मिनट स्टार्ट करके छोड़ दीजिए, उसके बाद बंद करके आपको लेवल देखना है। अगर ये मैक्सिमम की ऊपर रहेगा, जैसे कि मेरा अभी जो इंजन ऑयल की लेवल है ये मैक्सिमम के ऊपर है, इसलिए भी ये आवाज़ कर सकता है। तो ये आपका सलूशन क्या है, ये जो
ऑयल है ये आपको थोड़ा निकालना पड़ेगा। कैसे निकालना है? तो फ्रेंड्स, इंजन ऑयल बाहर करने के लिए आपको ऐसी टाइप की एक चाबी चाहिए जो 12 नंबर की। ये जो आप बोल्ट देख रहे हैं, ये बोल्ट को खोलना है। तो नीचे एक पॉट रख दीजिए या जिसमें ऑयल गिरेगा। तो ये बोल्ट खोल के आप थोड़ा कम कर लीजिए। उसके बाद बोल्ट को लगा के फिर आप 2-3 मिनट स्टार्ट करने के बाद आप इंजन ऑयल की लेवल चेक करके देख सकते हैं। अगर सही है तो आपकी गियर शिफ्टिंग स्मूथ रहेगी। तो फ्रेंड्स, अगर किसी को कुछ जानना है और मुझे कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई दे दूंगा। और दोस्तों, बहुत लोग क्या करते हैं, बाइक खरीदते समय एक मैनुअल, ओनर मैनुअल मिलता है, ये आप लोग नहीं पढ़ते हैं। इसमें पूरा डिटेल्स लिखा रहता है, ठीक है, कितना ml इंजन ऑयल भरना होगा, ठीक है। ये जो ओनर मैनुअल है ये पूरा पढ़िए तो आप लोग सब कुछ बाइक के रिलेटेड सब कुछ इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मिल जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करना, सब्सक्राइब करना। तो चलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।